अगर आपका दिमाग तेज है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद केला निकलेगा या स्पंज? जिनको लगता है इसके अंदर केला निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर स्पंज निकलेगा वह सब्सक्राइब करके कमेंट में पी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। अगर तू इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करता है तो तुझे अगले आने वाले 1 घंटे में एक बहुत बड़ा खुशखबरी मिलेगी। यदि तुझे विश्वास नहीं होता तो खुद ही अनुभव कर, और बेटा जाते जाते कमेंट में जय मां सरस्वती जरूर लिख देना। दोस्तों ही तो केला था। जिसका जवाब सही तो कमेंट कीजिए।